बटुक पार्टनर पोर्टल एक्सेस करना बिल्कुल सिंपल है। लॉगिन पर क्लिक करें और अपने डिटेल्स एंटर करें। यूजर नेम पासवर्ड जो आपके रजिस्टर्ड ईमेल पर भेजा गया है। डिटेल्स एंटर करने के बाद लॉगिन पर क्लिक करें। आपका डैशबोर्ड रेडी है। यहाँ आप टोटल गोल्ड और सिल्वर जो आपने बेचा है ट्रैक कर सकते हैं, अपने अर्निंग्स और सेल्स डिटेल्स देख सकते हैं।